सर 30 साल पहले चोट लगी थी, नस की समस्या थी। 30 साल पहले? जी जी। तो आपके यहाँ आने से बहुत रिलैक्स मिला है। जो आप जो लिए उससे फायदा हुआ है? बहुत फायदा है सर जी। आपका और कमर में क्या प्रॉब्लम है? कमर में भी चोट लगा था जी। बॉक्स पर गिर गए थे जी। तो उसमें भी बहुत रिलैक्स है। जी। आप कहाँ कार्यरत है सर? हम आरपीएफ में हैं, बेला चक्का में। बेला चक्का फैक्ट्री में है। ठीक। ओके, तो ठीक है, आज हम दूसरा तीसरा ट्रीटमेंट देंगे ना तो और आपको रिलीफ महसूस होगा। जी सर। थोड़ा सा जैसे जैसे कहेंगे, क्रोनिक केस है, थोड़ा सा सावधानी रखना पड़ेगा। जी सर। ठीक। लंबी सांस लीजिएगा, छोड़िएगा, शरीर को एकदम हल्का रखिए। लंबी सांस छोड़िए। ठीक है, लंबी सांस। ठीक है, ठीक है, ओके, बहुत बढ़िया। यहीं पर दर्द था ना? यहाँ पर यहाँ उसी तरह कम हुआ है? कुछ कम हुआ है। ठीक। स्टॉप की
ये थोरेसिस और सर्वाइकल का है, मूवमेंट करा रहे हैं हम लोग। एकदम इजी, एकदम हल्का रखिएगा, एकदम बिल्कुल हल्का, ढीला, बिल्कुल ढीला। टाइट करके, टाइट नहीं कीजिएगा, हल्का हल्का टाइट कीजिएगा। टाइट नहीं कीजिए, एकदम हल्का रहेगा। एकदम हल्का रखिए, बिल्कुल हल्का। ठीक है, यहाँ पेन नहीं ना है, दर्द वगैरह नहीं ना है? ठीक है। लंबी सांस लीजिएगा, छूइएगा, लंबी सांस लीजिएगा, छूइएगा, बिल्कुल इजी इजी। ठीक है, इजी इजी इजी। ठीक है, थोड़ा सा और नीचे। शरीर को एकदम लूज लूज। इस पर फोकस कीजिए, बिल्कुल एकदम सीधा है। ठीक है,
ठीक है। छोड़िए उसमें से, इसको छोड़िए, हाथ छोड़िए तो कहाँ दर्द कर रहा है? यहाँ पर पूरे यहाँ से वो तो खिंचाव वाला है। नीचे लेग सीधा रहेगा, फिर सीधा, बिल्कुल सीधा, ठीक है। इसको दोनों लॉक कीजिए, तो ऐसे पकड़ कर, ठीक है, ओके। सांस लीजिएगा, गाड़ी छोड़िएगा, बिल्कुल शरीर को इजी हल्का रखिएगा। गर्दन थोड़ा सा, हाँ, ऐसे कर लीजिएगा, एकदम इजी। ठीक है, सीधा रखिए, इसको हाथ को सीधा रखिए, शरीर हल्का एकदम। थोड़ा सा हल्का कीजिए तो हाथ को, ओके। सीधा देखिए, सीधा देखिए, बिल्कुल एकदम हल्का। ठीक है, ठीक है।